मयूरभंज जिलार बांगिरीपोषी थाना अंतर्गत 49 नंबर जातीय राजपथर द्वारशुणी घाटी रास्तार गोटे ट्रक ओलटि पड़ू ट्रक्र चालक चापी हो मृत्युवरण कर मृतक जनक बिहार हजारीबाग अंचल विश्वनाथ माल बोली जमापड़ी। बांगिरीपोषी पुलिस और दमकल बाहिनी घटनास्थल में पहुंची ट्रक तले चापी हो रही मृतदेह को उद्धार करते। पुलिस तरफ एक दुर्घटनाजनित मामला रुजु कर शव को व्यवच्छेद पठाई। सब्सक्राइब करंतु संकेत टीवी यूट्यूब चैनल को एवं बेल आइकन को दबांतु ताजा न्यूज़ सबुठारु आगे देखिबा पई।